कभी कभी कहानियाँ सिर्फ कहानियाँ नहीं रहती। कभी कभी वो सच हो जाती हैं। कभी कभी वो हमें डराने के लिए वापस भी आ जाती है। हवा में एक खौफनाक सी सिहरन थी, मानो कोई अदृश्य हाथ पुराने कोहरे वाली हवेली के पर्दों को सहला रहा हो। आकाश, एक मशहूर सस्पेंस लेखक, अपनी पत्नी सीमा और बेटे राहुल के साथ इसी हवेली में ठहरा हुआ था। उसने अपनी अगली कहानी के लिए इस सुनसान हवेली को चुना था, पर अब उसे पछतावा हो रहा था। हवेली का एटमॉस्फेयर ठीक वैसा ही था जैसा आकाश को कहानी लिखने के लिए चाहिए था। और सोने पे सुहागा ये था कि जिस रूम में वो ठहरा था, उस रूम में एक टाइपराइटर भी था। आकाश ने टाइपराइटर की तरफ देखा। यह काले रंग की एक भारी भरकम मशीन थी, जिस पर जमी धूल बता रही थी कि सालों से इसे इस्तेमाल नहीं किया गया। फ्रेश होकर खाना खाकर वो लिखने बैठा, पर वो सिर्फ अपना सिर ही खुजा रहा था और कुछ भी लिख नहीं पा रहा था। तब उसे टाइपराइटर का ख्याल आया। कौतूहल से वो टाइपराइटर के करीब गया और उसमें फ्रेश पेपर लगाया। तभी टाइपराइटर की कीज खुद ब खुद हिलने लगी और लेटर ए की अपने आप दब गई और पेपर पर ए प्रिंट भी हो गया। आकाश चौंक कर कुर्सी से उछल पड़ा। क्या हुआ पापा? राहुल ने डरी हुई आवाज में पूछा। कुछ नहीं, आकाश ने घबराहट छिपाने की कोशिश करते हुए कहा। सीमा को भी शक हुआ। उसने आकाश को संदेह भरी निगाहों से देखा। आकाश कभी की को देखता तो कभी पेपर पर लिखे ए को। अब टाइपराइटर ने खटाखट करके बाकी लेटर्स KASH भी टाइप कर दिए। कमरे के सन्नाटे में टाइपराइटर की खटखट हथौड़े की चोट के समान सुनाई दे रही थी। उसने डर कर लिखना ही छोड़ दिया। अगले दिन जब वो फिर से लिखने बैठा, यह कैसे हो रहा? आकाश इतना ही बोल पा रहा था कि कागज पर एक भयानक कहानी लिखकर तैयार हो चुकी थी। कहानी एक चुड़ैल के बारे में थी जो इसी होटल में रहती थी और मेहमानों को मारती थी। सीमा ने कहानी पढ़ी। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। आकाश, ये तो तुम्हारी अगली कहानी के लिए सोचा हुआ प्लॉट है ना? आकाश ने सिर्फ सिर हिलाया। सीमा ने घबराकर टाइपराइटर को देखा, फिर चारों तरफ देखते हुए कहा, चलो आकाश, यहाँ से चलो, हम यहाँ नहीं रहेंगे। पागल हो गई हो क्या? मुझे सक्सेस की चाबी मिली है और तुमको जाना है? आकाश ने झल्लाते हुए कहा। तुम जाओ यहाँ से, मुझे स्टोरी पढ़ने दो। उसने सीमा को बाहर रखकर दरवाज़ा बंद कर दिया। उस रात आकाश अपनी स्टोरी लिख रहा था, तब टाइपराइटर से काला धुआं निकलने लगा। धुआं धीरे धीरे लंबे काले बालों वाली चुड़ैल का रूप ले लिया। उसकी डरावनी आंखें अंधेरे में चमक रही थी और उसके लंबे नाखून से खून टपक रहा था। चुड़ैल आकाश का गला घोंटने लगी। उसकी सांसें रुकने लगी थी। वह चीखते हुए सपने से उठा। कमरे में अंधेरा था। उसने सीमा को पुकारा, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। अचानक कमरे में एक हरी रोशनी दिखाई दी। आकाश ने देखा टाइपराइटर पर एक नई कहानी लिखी जा रही थी। उसने नज़दीक जाकर गौर से कहानी को पढ़ा। वो कहानी सीमा के मौत के बारे में थी। डर के मारे आकाश के हाथ से वो पेपर छूट गया। उसने टाइपराइटर को उठाकर ज़मीन पर पटक दिया, लेकिन
टाइपराइटर की कीज फिर भी हिल रही थी। आकाश ने अपने बेटे को पुकारा। राहुल डरा हुआ सा कमरे में घुसा। उसने कमरे का नजारा देखा और चीख पड़ा। सीमा दीवार से सटकर खड़ी थी। उसके चेहरे पर डर नहीं बल्कि एक खौफनाक मुस्कान थी। उसकी आंखें लाल थी। उसमें जानवरों जैसे वहशीपन था। आकाश ने चीखते हुए उसकी तरफ दौड़ा, लेकिन सीमा ने उसे दूर धकेल दिया। उसकी आवाज़ अब चुड़ैल जैसी हो चुकी थी। तुम तीनों मेरी कहानी का हिस्सा बनोगे। तुम लोग यहीं मरोगे। चुड़ैल की आवाज़ में सीमा बोली। आकाश समझ गया वो टाइपराइटर हॉन्टेड है और उस पर लिखी हुई हर कहानी सच हो जाती है। अब उसे अपने और अपने परिवार को बचाना था। उसने राहुल को एक कोने में छिपा दिया। जब इंसान पर मुसीबत आती है उसे भगवान भी तभी ही याद आते हैं। आकाश के साथ भी ऐसा ही हुआ। वह होटल के कमरे में रखी हुई अपनी बैग के पास गया। उसके बैग में हनुमान चालीसा हमेशा ही रहती थी, पर वो कभी पढ़ता नहीं था। आकाश ने चालीसा के पन्ने खोले और ज़ोर से पढ़ना शुरू कर दिया। उसकी आवाज़ कमरे में गूंज उठी। चुड़ैल ये सुनकर तड़प उठी, पर सीमा अब भी उसकी गिरफ्त में ही थी। जहर जहर को काटता है, यही सोचकर आकाश ने राहुल को पुकारा और कहा, तुम जाकर टाइपराइटर पर लिखो कि सीमा बच गई है और चुड़ैल जलकर ख़त्म हो गई है। राहुल ने रोते हुए, घबराते हुए, कांपते हाथों से बहुत मुश्किल से वो टाइप कर डाला। तभी सीमा ने एक भयानक चीख मारी और उसका चेहरा फिर से सामान्य हो गया। वो लड़खड़ाकर गिरी। आकाश दौड़कर उसके पास पहुंचा। सीमा, तुम ठीक हो? आकाश ने पूछा। सीमा ने धीरे से आंखें खोली। क्या हुआ था मुझे? कुछ नहीं, आकाश ने झूठ बोल दिया। वह नहीं चाहता था कि सीमा को ये सारी डरावनी घटनाओं के बारे में पता चले। सुबह होते ही आकाश ने होटल का बिल चुकाया और वहां से निकलने की तैयारी कर ली। रिसेप्शन पर मौजूद मैनेजर थोड़ा परेशान दिख रहा था। आप इतनी जल्दी क्यों जा रहे हैं? मैनेजर ने पूछा। हमें कल रात कुछ अजीब अनुभव हुए। आकाश ने ऐसा ही कहकर बात टाल दी। मैनेजर का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। क्या हुआ था? आकाश ने उसे टाइपराइटर और रात की घटनाओं के बारे में नहीं बताया। उसने बस इतना कहा कि उन्हें कमरे में कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई दी। मैनेजर ने बताया कि इस होटल में के बारे में अफवाहें हैं कि यहाँ सालों पहले एक लेखक रहता था जो काली जादू का अभ्यास करता था। उसकी मौत के बाद से ही होटल में अजीब सी घटनाएं होती रहती हैं। होटल से निकलते हुए आकाश ने पीछे मुड़कर देखा। हवेली धुंध के बीच खड़ी थी, मानो कोई रहस्य छुपाए हो। तो मित्रों, कैसी लगी आपको ये स्टोरी? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।